बबली, या ड्राइड कफ ने बहुत तंग किया हुआ है। उसकी वजह से सर में भी दर्द है और एनर्जी भी बहुत लो फील कर रहा हूँ। समझ गई। ये सब बदलते मौसम का इम्पैक्ट है। बट डोंट वरी बंटी जी, बबली के पास इसका भी हल है। याद है आपको, ऐसी सिचुएशन में अम्मी एक स्वीट सूप बनाकर दिया करती हैं। ओह यस, लेट्स प्रिपेयर इट देन। इसके लिए सबसे पहले एक पैन में हमें चाहिए 4 कप पानी और इसमें हम डालेंगे 2 टेबलस्पून ब्राउन शुगर और 3-4 छोटी इलायची के सीड्स। अब मैं इसमें डाल रही हूँ अ पिंच ऑफ येलो फूड कलर। वैसे तो बंटी जी ये ऑप्शनल है, लेकिन क्योंकि ये आपका फेवरेट कलर है तो डालना तो पड़ेगा। इसे बॉईल होने के लिए हम दूसरे चूल्हे पे ट्रांसफर कर देते हैं और अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। अब एक पैन में मैं ले रही हूँ 2 टेबलस्पून देसी घी। जब ये मेल्ट हो जाएगा तो मैं इसमें डालूंगी 2 टेबलस्पून सूजी और अब हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे 2 से 3 मिनट तक अच्छी तरह भून लेंगे। अरे बबली जी, स्पैटुला क्यों घुमाए जा रही हैं? अरे बंटी, अगर इसे कॉन्टिन्यूसली स्टर नहीं करूंगी तो ये जल जाएगी ना। लें जी, सूजी का कलर भी चेंज हो गया है और शुगर सिरप भी रेडी है। ये अब हम इसमें ऐड कर लेते हैं। बबली जी, और कितना टाइम लगेगा अभी? बस बंटी जी, हम इसे 5 मिनट तक और कुक करेंगे और स्वीट सूप रेडी हो जाएगा। 3-4 मिनट कुक करने के बाद मैं इसमें 1 टीस्पून हनी ऐड कर रही हूँ और इसे मजीद एनर्जेटिक बनाने के लिए थोड़े से नट्स ऐड करूंगी। इसके लिए मैं ले रही हूँ थोड़े से पीनट्स, पिस्ता, बादाम और थोड़े से किशमिश। यार बबली, ये इतने सारे ड्राई फ्रूट्स डालना जरूरी है क्या? जी बिल्कुल बंटी जी, ये जरूरी है क्योंकि ये आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने में हेल्प करेगा। लें जी, इस कंसिस्टेंसी लेवल पे हमारा सूप रेडी है। थैंक यू सो मच बबली जी। वाओ, ये ठंडा ठंडा मौसम और ये गर्मा गर्म सूप, मजा आने वाला है आज। वाओ यार, इट्स सो सूदिंग। गले में तो ऐसे जैसे सुकून हो गया एकदम से। अब तो मैं हॉट एंड सॉर पीने के लिए भी रेडी। ओके डन बंटी जी, नेक्स्ट रेसिपी अब आपको यही सिखाते हैं, लेकिन इसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा और इस रेसिपी के लिए एक लाइक तो बनता ही है। ऐसे ही मेहनत से लगी रहो, लाइक सब्सक्राइब सब मिलेगा।